चुटकी में भ्रकुटी कुटिल हुई, लोचन दोनों अंगार हुए। राजा के बाण समान बचन, छाती के भीतर पार हुए। लाछन वाली बातें सुनकर सूरज वंशी ऋषिया उठा। अपमान जाति का देख देख वह जाति भक्त अकुला उठा। था उधर बड़ों का भी लिहाज, हृदय स्थल इधर भुना जाता। आखिर मुंह से ये निकल गया, मुझसे तो सुना नहीं जाता। इस भांति बड़ों को सूचित कर गुरु के चरणों में खड़ा हुआ। सारे समाज को तकता था, केसरी क्रोध से भरा हुआ। वह राजकुमार ब्रह्मचारी उस रंग मंच पर मचला है। मानो पहाड़ से लाल लाल ये सूर्य सुबह का निकला है। शीश नवा गुरुजनों को बोले लखन पुकार, सुने सभापति सभासद सूरवीर सरदार। सच्चे योद्धा सच्चे छत्री अपमान नहीं सह सकते हैं। जिनको सुनने की ताव नहीं, वह चुप कैसे रह सकते हैं। रघुवंशी वीरों के होते ऐसे भी कोई कहता है। जैसा अफसोस भरा भाषण मिथिला के महाराजा का है। रघुवीर नाम जी के होते अनुचित वाणी कह डाली है। यह शब्द वज्र से लगते हैं, पृथ्वी वीरों से खाली है। मैं दृढ़ता पूर्वक कहता हूँ, है बलवानों की पृथ्वी है। जिस दिन बलवान नहीं होंगे, उस रोज न होगी पृथ्वी है। सुने राम रघुवंश मणे, रघुनंदन रघुवीर। इस महान अपमान ने मुझको किया अधीर। मेरा स्वभाव ही ऐसा है, अपमान न मुझे गंवारा है कृपा गुरु के चरणों की, बल और प्रताप तुम्हारा है। अभिमान त्याग कर कहता हूँ, आदेश तुम्हारा पाऊं मैं। तो धनवा की क्या है बिसात, सारा ब्रह्मांड उठाऊं मैं। फिर कच्चे घड़े समानों से हदम भर में फोड़ फाड़ डालूं, या गाजर मूली की नाई चुटकी में तोड़ ताड़ डालूं। थल को जल जल को थल कर दूं, लाऊं उतार कर तारों को। सुरमे की तरह पीस डालूं, पृथ्वी को और पहाड़ों को। फिर धनुष पुराना घिसा पिटा, तिनका सा किस गिनती में है। सैकड़ों कोस तक ले दौड़ूं, इतना तो बल उंगली में है। लखन लाल बोले जभी, बचन सकोप कराल। पृथ्वी थर भर हो गई, दहल उठे दिगपाल। सियावर रामचंद्र की जय। छा गया सभा में सन्नाटा, सारा नभ मंडल कांप उठा। छक्के छूटे बलवानों के, राजाओं का दिल कांप उठा। माँ सीता जी को आनंद हुआ, मिथिलापति पूरे लज्जित थे। श्री राघवेंद्र मुनियों समेत मन ही मन हर्षित प्रमुदित थे। भाई के संकेत ने किया लखन को शांत, बाजा फिर पंचम हुआ।
मध्यम के उपरांत। बोले विश्वामित्र तब राम चढ़ाओ चाप, मान दिखाओ वंश का हरो जनक संताप। गुरु आज्ञा पालन की राघव कैसे रखे मर्याद नहीं। उठ बैठे सरल स्वभाव तभी मन में कुछ हर्ष विषाद नहीं। वह रंग भूमि सुंदर सर है, रघुवीर कमल से खिलते हैं। भक्तों के लोचन भौरे हैं, रस पीवारे बनते हैं। उठ कर मुनियों से आज्ञा ली, फिर गुरुवर को सिर नभा चले। धीरे धीरे अति मंद मंद आनंद कंद मुस्कुरा चले। देख देख कर श्री राम को चकित हुआ रनिवास। रानी जी कहने लगी होकर जरा उदास। हे सभी नृपति कोई भी इस समय नहीं समझाता है। यह बालक इस वट योग्य कहाँ जो धनुष उठाने जाता है। रावण बाणासुर से योद्धा हारे सब धनुष उठाने में। फिर सब नष्ट समय क्यों करते हैं बच्चों का खेल खिलाने में। अब तक बदनामी हुई बहुत, अब फिर क्यों हंसी कराते हैं। योद्धा तो मत्थे रगड़ चुके, अब बच्चे धनुष उठाते हैं। इससे तो यह ही अच्छा है उत्सव समाप्त अब कर डाले। प्रणव अपना छोड़ योग्य वर से वैदेही की भांवर डालें। चिंतित थी इस भांत जब सीता की मात। चतुर सखी कहने लगी सुनिए मेरी बात। यह बालक बड़े बांकुरे हैं, फिर बड़ा हुआ साहस भी है। मत देखो बाल्यावस्था को, बल तो कुछ चीज और ही है। छोटा सा अंकुश हाथी को बस में अपना कर लेता है। रोगी हो कितना ही असाध्य, रत्ती भर रस बल देता है। साधारण छोटा सा दीपक आलोकृत आंगन करता है। छोटा सा महामंत्र क्षण में मारण उच्चाटन करता है। इसलिए छोड़कर घबराहट विश्वास हृदय में करिएगा। रघुवीर धनुष को तोड़ेंगे, रानी जी धीरज धरिएगा। चिंतित सी इस भांत जब सीता की मात। चतुर सखी कहने लगी सुनिए मेरी बात। ये बालक बड़े बांकुरे हैं, फिर बड़ा हुआ साहस भी है। मत देखो बाल्यावस्था को, बल तो कुछ चीज और ही है। छोटा सा अंकुश हाथी को बस में कर लेता अपने है। रोगी हो कितना ही असात, रत्ती भर रस बल देता है। साधारण छोटा सा दीपक आलोकृत आंगन करता है। छोटा सा महामंत्र क्षण में मारण उच्चारण करता है। इसलिए छोड़कर घबराहट विश्वास हृदय में करिएगा। रघुवीर धनुष को तोड़ेंगे,
रानी जी धीरज धरिएगा। उधर सिया की बात का दूर हुआ संदेह, इधर राम को देख कर बड़ा सिया का नेह। सियावर रामचंद्र की जय। सीता की चाव भरी चितवन जब जब राघव पर पड़ती है, तब तब अकुला कर हट हट कर धनवा पर जाकर पड़ गड़ती है। प्रण कठिन पिता का देख देख मन ही मन में अकुलाती है। सिर झुका झुका कर बार बार देवी देवता मनाती है। हे गणपति आज सफल कर दो सब दिन की मेरी सेवा को। हे महादेव हो कर प्रसन्न हरिये धनवा की गरुता को। हे उमा अंबिका शांभु प्रिया, हे जयदाता हे वरदाता, अब आस तुम्हारी है माता, अरदास तुम्ही से है माता। फुलवारी में उस दिन मैंने अर्पण तुमको करमाला की, अब आज तुम्ही को लज्जा है जयमाला की वरमाला की। यह धनुष तुम्हारे पति का है, तुम पति की अपनी प्यारी हो। तड़के समान तोड़े रघुबर तब सच्ची गिरा तुम्हारी हो। हे विधना कैसे धीर धरूं, प्रण कठिन पिता ने ठाना है। तन धनवा के बंधन में है, मन ने रघुबर को माना है। हे महादेव के महाधनुष निस्तार करेगा अब तू ही। सीता की लाज तुझी पर है, उद्धार करेगा अब तू ही। भारीपन सब पर डाल डाल, हल्कापन इतना ले आना। रघुराई का कर लगते ही, तृण के समान तू हो जाना। जिनका नाता सच्चा होता, उनका छूटता है नेह नहीं। जिससे जिसका सत्य प्रेम, वह उसे मिले संदेह नहीं। हे मेरे मन के राघवेंद्र, कर चुकी हृदय बलिहारी में। कब लगी लगन छूट सकती है, तुम मेरे और तुम्हारी में। मुझ चातकिनी के तुम्ही स्वाति बिंदु समान, मुझ चकोरिनी के तुम्ही एक चंद्र भगवान। श्री रामचंद्र की ओर देख सीता ने जब ये ठान लिया, अंतर्जामी ने मन ही मन मन के भावों को जान लिया। सीता की आकुलता बिलोक, धनवा को तकार साकर कुछ आगे को बड़े शीघ्रता से, दांतों में होठ दबा कर कुछ उठे समय को समझ कर। लखन ला शेष अवतार, दाब चरण से भूमि को बोले पूजा पसार। इधर लखन के शब्द सुन सहमे सभी मही, उधर राम रघुवंश मणि पहुँचे धनुष समीप। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। विवल विकलांग व्यथित विचलित, व्याकुल वैदेही को देखा। ही जिसकी जान धनुष पर ही, उस जनक नंदिनी को देखा। दो मुट्ठी अन्न बगैर मेरे, तो षडरस भोजन मिट्टी है। दो घूंट नीर बिन प्राण गए,
तो व्यर्थ धार दूधों की है। जब खेत उजड़ कर सूख गया फिर जलवाए क्या होता है। जब समय पड़े पर चूक गए तो पछताए क्या होता है। ये जान जानकी को देखा फिर रामचंद्र वकुला उठे, अथवा उस प्रबल भावना से रघुवीर और बल पा उठे। निष्क्रिय निर्गुण कर्मण्य हुआ उस पल आँखों में, जब महाशक्ति ने पहुँचाया निज बल आँखों में। महादेव गुरुदेव को सिर ना कर चुपचाप, हाथ डालते डालते उठा लिया वह चाप। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। जिस समय उठाया धनवा को, जिस समय उठावा धनवा को, बिजली सी तड़प उठी क्षण में। फिर धनुष हुआ नवमंडल में, बदली सी कड़क उठी क्षण में। ले लिया चढ़ाया फिर खींचा, फिर जरा लचाया चुटकी में। लीलाधारी के हाथों ने यह खेल दिखाया चुटकी में। सन्नाटा सा था सभा मध्य, सब चित्र समान हो रहे थे। क्या किया क्या हुआ क्या होगा, पर पता नहीं भौचक्के से। इतने में चर चर शब्द हुआ, फिर गूंजा एक तड़ाका सा। रघुनंदन ने धनु तोड़ दिया, दुनिया में हुआ धमाका सा। प्रभु ने दोनों खंड जब दिए भूमि पर डाल, पृथ्वी से आकाश तक छाया घोष विशाल। बंदीगढ़ ने भी आगे बढ़ जयकार किया जब जल से में। तब वह जोशीला बाजा बज उठा खुशी के लहजे में। मिथिलावासी हो गए सुखी, रंकों ने निध जन लूटी हो। श्रीहत सब नृपति हुए मानो, दिन मध्य दीप छवि लूटी हो। मिथिलेश्वर को मिल गई शांत, डूबते था जन पाई है। जल पड़ा सूखते धानों पर, रानी ऐसी हुलसाई है। गुरु विश्वामित्र सिंधु से हैं, जल सदृश बीती उमांगती है। राकेश राम को देख देख लहरावल बढ़ती जाती है। जिस भांति चकोरों के किशोर शशि और एक टक तकते हैं, क्यों ही लक्ष्मण के युगल नयन राघव के लिए निरखते हैं। सीता को ऐसी शांति मिली जो नहीं बखानी जाती है। मानो प्यासी चातकिनी ने वर्षा में पाई स्वाति है। सतानंद मिथिलेश की आज्ञा से तत्काल, राम को सीता चली पहनाने जयमाल। सियावर रामचंद्र की जय। जिसमें मन में उत्साह पूर्ण, उसमें लज्जा अब थी फीकी। कोई भी समझ नहीं पाया उस समय जानकी के जी की। सखियों के साथ हाथों में वह विजयी बरमाल सुहाई थी। छवियों के मध्य सिया जी पर इस समय महाछवि छाई थी। जब छवि सागर के तट पहुँची
तो था न पाई थकित हुई, वरमाला रही हाथ में ही, हो गई चित्रवत चकित हुई। उठते ही नहीं हाथ ऊपर, मन मग्न हुआ तो काज कहाँ, अनुराग सुहाग राग में था, जब लाग गई तो लाज कहाँ। चतुर सखी ने उस समय तनिक दबा कर हाथ, धीरे धीरे सिया से कहा हंसी के साथ, सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बलिहार बहार निहार चुकी, अब विजय हार पहनाओ ना, पूरा जोहार व्यवहार हुआ, अब गले का हार बनाओ ना। जिसे हृदय स्थल पर सभा मध्य, वह प्यारी माला धारेंगे, आशा है सदा उस हृदय से तुमको पल भर न बिसारेंगे। बल कहाँ कमल के कन में था, जो भरी सभा में मान रहे, शिव धनुष तोड़ने की ताकत माला में थी है ध्यान रहे। जब तक फूलों में गंध रहे, तब तक जोड़ा यह अचल रहे, जब तलक सूर्य चंद्रमा रहे, तब तलक प्रीत यह अटल रहे। सुन कर यह वाक्य सहेली के, सीता को कुछ सुध बुध आई, धीरे से दोनों हाथ बढ़ा, जयमाल पिया को पहनाई। जयमाला रघुवीर को पहनाने के बाद, रंग भूमि में कुछ रहा समय, रहा पूर्ण आलात। सीता जी जाने लगी जब महलों की ओर, उसी समय होने लगा एक तरफ कुछ शोर। पापी अभिमानी नृपति तमक उठे तत्काल, जहाँ तहाँ रंग भूमि में लगे बजाने गाल। बांधो इन दोनों लड़कों को, मत दया करो सुकुमारों पर, अब तलक धनुष पर निर्णय था, अब निर्णय है तलवारों पर। कट जाओ मरो शान पर, अब खेलो अब अपने प्राणों पर, कर दो लोहू से लाल भूमि, ले चलो सिया के बाणों पर। इतने में कहने लगे धर्मवान वह बाल, गाल बजाते किस लिए ठोक रहे हो ताल। तलवार तीर वाली गर्मी, ठंडी धनवा के संग हुई, अब नीची नाकों घर जाओ, सब सूरवीरता भंग हुई। बेकार मार कर सेकी अब, बल लाते हो पेशानी में, रखते हो शर्म शान की कुछ, तो डूब मरो चुल्लू भर पानी में। इस प्रकार बढ़ने लगी राजाओं में बात, नर नारी डरने लगे हो न जाए उत्पात। सियावर रामचंद्र की जय, बोलो लखन लाल की जय। सीता पहुंची माँ के समीप, मन में आनंद महान लिए, रघुबर रघुबर की ओर चले, कुछ मीठी सी मुस्कान लिए। राजाओं की गत देख देख, चिंतायुत जनक निहाल हुए, उस छोटे सूरज बंसी के, फिर दोनों लोचन लाल हुए। इतने में तप भूमि से, सुनकर शिव धन भंग, आए राज समाज में,
रघुकुल कमल पतंग, सियावर रामचंद्र की जय। बोलो लखन लाल की जय। जैसे बसंत उपरांत की, या जैसे सिंह हाथियों में, ज्यों त्यों ही तेजस्वी परशुराम आए उस समय क्षत्रियों में। पूरे तन पर थी भस्म रमी, जूड़ा था बंधा जटाओं में। मस्तक पर शोभित था त्रिपुंड, उर पर कंठा रुद्राक्षों का। कंधों पर दो दो धनवा थे, कर में परसा था उठा हुआ। भारी तूड़ीर पीठ पर था, तीखे तीरों से भरा हुआ। दोनों भौएं हो रही कुटिल, मानो दो धुन उठे हुए। लोचन है ऐसे लाल लाल, जन अग्नि बाण हैं चढ़े हुए। तन का प्रकाश तप का प्रभाव, सारे समाज पर छाया है। मानो मुनियों का वेशधार, साक्षात वीर रस आया है। देखा रघुकुल तिलक का जब तेजस्वी रूप, सन्नाटे में आ गए रंग भूमि के भूप। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। उठ उठ कर शीश नवाने को, सब डरते डरते जाते हैं। अपना फिर नाम पिता का ले, नगरी का नाम बताते हैं। सीधे स्वभाव से परशुराम, जिस पर भी जरा नजर डाले, वह राजा चौकन्ना होकर ये समझे भस्म न कर डाले। मिथिलेश्वर ने भी किया शीश नवा सम्मान, लिया अटल सौभाग्य का सीता ने भी दान। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय।